हमने वीडियो देखा, उसके बाद हमने वो डिसाइड किया कि हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा क्रूलिटी थी। वो इंसान जो था वो साइकिल की चैन से वो बच्चे को मार रहा था, और एक डॉग नहीं था, तकरीबन 4 से 5 डॉग्स को वो मार रहा था। उसके साथ साथ उसकी वाइफ भी थी। मुंबई टीवी, हर खबर सच के साथ। मैं हूं अफजल शेख और आप देख रहे हैं मुंबई टीवी। शंकर मंदिर में कुत्ते के साथ बर्बरता करने का मामला सामने आया है, जहां पर 29 दिसंबर रविवार के दिन रात करीब 1 बजे के आसपास इस कुत्ते का सीसीटीवी जो है वो एनिमल लवर को मिला, जिसके बाद कृति विश्वकर्मा जो है मुमरा पुलिस स्टेशन पहुंची और मुमरा पुलिस स्टेशन पहुंचने के बाद लिखित में शिकायत दर्ज कराई। अब कानूनी प्रक्रिया के बाद जो है इस मामले का संज्ञान लिया जाएगा। लेकिन कृति विश्वकर्मा बताएंगी कि कैसे ये वीडियो इन तक पहुंचा और ये वीडियो के बाद किस तरीके का ये जो है एक्शन लेने वाली है। आप जो है मुमरा पुलिस स्टेशन में एक लिखित दिया हुआ है शिकायत, क्या मामला है? एक्चुअली ये हमारा एक एनिमल का ग्रुप है, एनिमल हेल्पलाइन का ग्रुप है। जो सारे मुमरा के लोग हैं, जो एनिमल लवर्स हैं, वो सारे मिलके हमारा एक ग्रुप बनाया हुआ है, जिसमें जहाँ से हमें रिपोर्ट्स आती है हम उस जगह पे जाके जो है जानवर जो ज़ख्मी होता है उन्हें रेस्क्यू करते हैं, या तो स्पॉट ट्रीटमेंट देते हैं जिससे वो बच्चे जल्दी से ठीक हो सके। तो ऐसे ही हमारे ग्रुप में एक कोई इमरान करके एक थे, उन्होंने वीडियो शेयर किया था, एक सीसीटीवी फुटेज था। एक्चुअली ये मुद्दा जो है दिसंबर का है, 29 दिसंबर का, और हमारे पास वीडियो आया फ्राइडे 3 तारीख को। तो हमने वीडियो देखा, उसके बाद हमने वो डिसाइड किया कि हम इसके ऊपर एक्शन लेंगे, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा क्रूलिटी थी। वो इंसान जो था वो साइकिल की चैन से वो बच्चे को मार रहा था, और एक डॉग नहीं था, तकरीबन 4 से 5 डॉग्स को वो मार रहा था। उसके साथ साथ उसकी वाइफ भी थी। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बुरी बात है। हम लोग जिस हिसाब से उनको मारते हैं, तो जिस हिसाब से उस इंसान ने उसको मारा है, तो उस वजह से वो चैन के लगने की वजह से उसकी हड्डी भी क्रैक हो सकती थी, या बच्चे का फ्रैक्चर हो सकता था, या उसको मैगट्स हो सकते थे। अगर ज़ख्म हो गया होता तो कीड़े उसको खा जाते। तो ऐसे में क्या होता है, हम तो ट्रीटमेंट खुद की कर सकते लेकिन जानवर नहीं कर सकते। तो ये एक क्रूलिटी केस है, इसलिए इसके ऊपर हमें एक्शन लेना चाहिए ताकि दूसरा कोई ऐसी हरकतें ना करे। तो इसलिए मैं मुमरा पुलिस स्टेशन आई थी। यहाँ से हमने PSI सर, API सर की हेल्प लेके जो है मामला दर्ज किया है। अभी उन्होंने बोला 8 दिन लगेंगे जो है ऑफिशियल होने में, उसके बाद लीगल एक्शन होगा। तो अभी देखते हैं 8 दिन बाद क्या करेंगे। अभी वो स्ट्रीट डॉग किधर है, किस तरीके का आपने रेस्क्यू किया? उनके ही एरिया में है वो। आपने जाकर के देखा? नहीं, अभी तक तो नहीं देखा है। हम अभी यही लोग जो है वो इंक्वायरी करेंगे। सीसीटीवी वगैरह आप सब? सीसीटीवी फुटेज हमारे पास है, टोटल प्रूफ के साथ है। हमने बात भी कर ली है सर से। अभी वो बोल रहा है कि वो लीगल एक्शन लेंगे, तो इसलिए हम वो एरिया में अभी तक गए नहीं है। अक्सर ऐसा होता है कि आप लोग मामला जो है सामने लाते हैं, लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है, लोग ये कहते हैं, आप लोगों पर आरोप लगाते हैं कि जो कुत्ते हैं वो इंसानों को काट लेते हैं, उस समय आप लोग उतना नहीं करते। ऐसा होता है कि हमारे एरिया में जो भी डॉग्स होते हैं ना, वो हमारी जिम्मेदारी होती है कि हम उन्हें रेबीज करवाएं। या तो हर एक एरिया में देखोगे कोई ना कोई होता ही है जो जानवर से प्यार करता ही है, नहीं तो हमारे पास ऐसे वीडियो नहीं आते। तो उनकी भी थोड़ी सी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि हम जानवरों को वैक्सीन लगवाएं। अभी आप उनके पास एनिमल लवर्स का या NGOs के नंबर होते ही है, उनसे कॉन्टैक्ट करेंगे तो थोड़ा सा उनको रेबीज़ का इंजेक्शन जो वैक्सीनेशन होता है या नसबंदी होती है, ये हो जाता है। तो इसमें रिस्पॉन्सिबल हम भी होते हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि उन लोग को लगता है कि ये सारी जिम्मेदारी है जो एनिमल लवर्स की है, उन्होंने ही करना चाहिए। लेकिन जब तक हम उनको नुकसान नहीं पहुंचाते तब तक वो हम पे अटैक नहीं करते। तो ये हमारी गलती है कि हम हमारे बच्चों को शिक्षा नहीं देते इस बारे में कि हमें जानवरों से प्यार करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो ये उनकी भी गलती होती है। हमारे पेरेंट्स को समझना चाहिए कि हम बच्चे को किस हिसाब से पढ़ा रहे हैं, क्या सिखा रहे हैं। अगर बच्चा उसको लात मारता है तो रिटर्न में भी हमें वही मिलेगा, क्योंकि कर्मा इंस्टेंट मिलता है। तो इसलिए है कि उन्होंने थोड़ी सी मतलब उनको बताना चाहिए अपने बच्चों को, या खुद भी थोड़ा सा सतर्क रहना चाहिए इस मामले में। तो ये थे कृति विश्वकर्मा, जो मुमरा पुलिस स्टेशन में अब लिखित शिकायत देकर के आगे की कानूनी प्रक्रिया को शुरू कर दिया है। लेकिन इनका जो कहना है कि एनिमल जो केस होते हैं जिसमें काफ़ी क्रूरता की जाती है बेजुबान जानवरों के साथ, उस पर कहीं ना कहीं संज्ञान लेना आप लोगों को भी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपस में ऐसा काफ़ी बार होता है कि एनिमल लवर पर आरोप तो लगता है, लेकिन वो लोग खुद जो परिसर में घटनाएं होती है उस घटनाओं को लेकर वो खुद जागरूक नहीं होते। अब ये देखना है कृति विश्वकर्मा के इस लिखित शिकायत के बाद मुमरा पुलिस स्टेशन किस तरीके से इस मामले की इन्वेस्टिगेशन करती है। कैमरामैन नायत कुरैशी के साथ अफजल शेख, मुंबई टीवी।